छोटे छोटे निकल रहे हैं। एक अभी भी इसमें पेड़ में था, लेकिन मैं सोच रही हूँ अभी एक पेड़ है इसमें, इसको मैं रहने देती हूँ। ये इससे आलू और निकल गया। ये वाला एक और आलू, वो तेरी तो बहुत बड़ा है। देखिए, लुक एट द साइज। इसके साइज के अलावा भी बाकी आलू अभी और भी छोटे ही हैं। नीचे तक भी है। ये भी है अंदर भी। और बड़ा था। बारिश यहाँ ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से खराब भी हो गया। इसको मैं सोच रही हूँ वापस लगा दूँ। यहाँ अंदर भी है अभी। छोटे छोटे बहुत सारे। इस वाले पेड़ को रहने देते हैं। बारिश की वजह से मुझे लगता है खराब। छोटे छोटे बहुत हैं। बाहर की जगह छोटा भी प्लांट वाला काफी और लगा ये वाला नहीं, वो इसी प्लांट में इसमें अभी हैं बहुत सारे। निकाल तो उसका हो नहीं गया। नहीं, अभी ये नहीं रहा है। देखो यहाँ छोड़ तो सब यहाँ पे और साइड में लगा दी। एक वहाँ पे था। कहाँ पे? ये नहीं, उधर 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 हाँ, ये पत्ता दिख रहा है ऊपर पड़ा हुआ। हाँ वहाँ पर दिखा शायद छोटा सा। छोटा सा होगा, मैं छोड़ देती हूँ। ठीक है, अभी और एक आलू से इतने आलू निकल जाते हैं।